तो भाई CGL मेंस का ये ऑलिव बोर्ड का वीकली टेस्ट जो है फ्री वाला वो आ चुका है। ठीक है, आज सैटरडे है 25 तारीख फरवरी की 2023। तो ये टेस्ट जो है वो कल तक अवेलेबल रहेगा। मैं जल्दी से खोलता हूँ इसको। ठीक है, उसके बाद हम लोग मतलब पूरा एक गो में बैठ करके देंगे और मैं यही सजेस्ट करता हूँ सबको कि सब एक गो में बैठ करके देना इसको। ठीक है, उसके बाद मैंने यहाँ पे कीबोर्ड रख लिया है, तो जैसे ही मैं अपना एग्ज़ाम ख़त्म करूँगा उसके आधे घंटे के भीतर मैं कीबोर्ड इससे कनेक्ट करके मैं यहाँ पे टाइपिंग भी अपनी दे दूँगा ऑलिव बोर्ड की ही। ठीक है, तो मैं जल्दी से खोलता हूँ इसको और फिर आगे उसको बताता हूँ। ठीक है दोस्त, तो फिर अब जल्दी से हम इसको स्टार्ट करते हैं। ठीक है, मेरे पास ये रही मेरी रफ और ये रहा टेस्ट। ठीक है, हम इसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी कितना समय हुआ है, 9:06 हुए हैं और कोशिश करेंगे कि पूरा पेपर एक ही गो में दें। ठीक है, ये बता रहा है यहाँ पे ऐसा ऐसा सीन है कि ऐसे ऐसे आएगा। इंग्लिश ठीक है, इंटरफेस ठीक है। एग्ज़ाम मेरे ख्याल से चालू हो चुका है।
मैंने 45 क्वेश्चन में कर पाया हूँ और समय मेरे पास 20 सेकंड बचे हुए हैं। ठीक है, मैथ्स के मैंने ज़्यादा नहीं कर पाया हूँ मैं। रीजनिंग के मैंने 1 2 3 4 26 किए हैं, बाकी 45 में से 19 मैंने मैथ्स के किए हैं खाली। देखो ठीक है, डीआई छूट रही है मेरी, डीआई के क्वेश्चन छूट रहे हैं और नॉर्मल ज्योमेट्री के छूट रहे हैं, स्पीड नहीं है मेरी। ठीक है, अब यहाँ पे अब ये इंग्लिश का स्टार्ट हो गया।
ठीक है, तीसरा सेक्शन भी ख़त्म हो गया है और ये कंप्यूटर सेक्शन अब स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, 15 मिनट का कंप्यूटर सेक्शन स्टार्ट हो गया है। तो कुछ इस तरीके का रिज़ल्ट आया है इसमें। ठीक है, मैथ्स में 18 सही हुए हैं, गलत हो गया। रीजनिंग में 22 सही हुए हैं, 4 गलत हो गए। ठीक है, इंग्लिश में बहुत गलत हो गए हैं मेरे, 36 सही हुए हैं, सिर्फ 9 गलत हो गए हैं। जीके में भी मैंने 12 के आसपास किए थे, उसके बाद तुक्के लगाए थे तो मुझे 12 ही करने चाहिए थे, ये गलत कर दिया मैंने। और कंप्यूटर में भी लगभग ठीक ही है, कुछ खास नहीं है। और ओवरऑल मेरे 85 क्वेश्चन सही हो करके 21 माइनस होने के बाद 234 नंबर बने हैं सिर्फ। ठीक है, जो कि बहुत ही बेकार स्कोर है, कुछ खास स्कोर है नहीं। ठीक है, बाकी मैं जो नॉर्मल मॉक टेस्ट देता हूँ तो उसमें थोड़ा सा सही स्कोर आता है। बाकी इसमें पता नहीं क्या हो रहा है कि स्कोर नहीं आया है मेरा। हो सकता है कि पेपर टफ तो नहीं लग रहा था मुझे इतना, लेकिन स्कोर मेरा थोड़ा सा ख़राब ही रह गया इस बार। बाकी अभी मैं टाइपिंग दूंगा तो फिर उसका भी देख लेंगे कि कैसे कर रहा हूँ मैं टाइपिंग। तो भाई ये टेस्ट नंबर टाइपिंग का जो है वो 11वें नंबर का है। ठीक है, ये मैंने कीबोर्ड वगैरह सब कनेक्ट कर दिया है और जस्ट अब मैं बस इसको एडजस्ट कर लूँ और फिर मैं इसको स्टार्ट करने जा रहा हूँ। ठीक है, तो ये मैंने स्टार्ट कर दिया है। ठीक है, यहाँ पे मैंने इसको से टैब। टाइपिंग मैंने पूरी कर दी थी और टाइपिंग मतलब ये रिकॉर्डिंग वीडियो की ख़त्म हो चुकी थी और मैंने मतलब बहुत देर लग गई मुझे इसको करने में, आज पता नहीं क्या हो गया। मतलब इतना टाइम बचा था खाली और मैं इतना कंप्लीट कर पाया हूँ। मतलब कंप्लीट तो कर दिया था लेकिन बहुत कम समय बचा था। नॉर्मली मेरे पास करीब 4 मिनट से 5 मिनट बचते थे और मैं ये पूरा कंप्लीट कर चुका होता था। और गलती कुछ खास नहीं है लेकिन देर बहुत लग गई है आज इसको करने में। मतलब 5 मिनट एक्स्ट्रा लग गए हैं स्पीड में। मतलब बहुत दिन से प्रैक्टिस नहीं करी मैंने, इसलिए स्पीड पूरी जा चुकी है मेरी। तो प्रैक्टिस मेरे को करते रहना पड़ेगा। बाकी अब इसकी जो मॉक टेस्ट दिया हमने पूरा, उसकी एनालिसिस जिस दिन आएगी तो एक बार दोबारा से इसका शॉर्ट बना करके देखेंगे हम उसको।